सावली तहसील के मोखाड़ा में मिक्सर ट्रक अपघातग्रस्त हुआ, जिसमें ट्रक चालक एवं वाहक घायल हुए। घायलों को उपचार हेतु चंद्रपुर जिला अस्पताल भेजा गया। मोखाड़ा में मिक्सर ट्रक दुर्घटनाग्रस्त हुआ, जिसमें ट्रक चालक के साथ कंडक्टर जख्मी हुआ। नेशनल हाईवे की घटना। हमारे संवाददाता प्रवीण गेडाम ने जानकारी दी है कि गढ़चिरौली से मूल मार्ग पर नेशनल हाईवे का काम शुरू है, जिससे इस रास्ते पर वाहनों के आवागमन में रुकावटें आ रही है। इस रास्ते पर बड़ी संख्या में वाहनों का आवागमन होता है। इसी दौरान इस हाईवे पर 27 तारीख को दोपहर 1 बजे के दौरान काम करने वाले डीसी गुरु बख्शानी इंजीनियर एंड कंस्ट्रक्शन कंपनी का ठेका है और इसी कंपनी का मिक्सर ट्रक मोखाड़ा के बस स्थानक के पुलिया के पास चालक का ट्रक पर से नियंत्रण न होने से पलट गया। इस मिक्सर ट्रक का नंबर MH407243 ये नंबर है। इस दुर्घटना के दौरान ट्रक चालक तथा कंडक्टर दोनों भी जख्मी हो गए हैं और दोनों को उपचार हेतु चंद्रपुर लाया गया तथा किस्मत से जीवित हानि बची। CTV न्यूज के लिए हमारे संवाददाता प्रवीण गेडाम की रिपोर्ट।